इंडिया पाकिस्तान न्यूज में एक ऐसा वाकया सामने आया जिसने खत्ते की सिक्योरिटी पर संजीदा सवालात उठा दिए। कुछ अरसा कबल भारत की जानिब से एक मिसाइल गलती से पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल हो गया। बाद में भारतीय हुकाम ने इस वाकये को टेक्निकल एरर करार दिया। ये कोई जंगी कार्रवाई नहीं थी, लेकिन एक हसास हथियार होने की वजह से पाकिस्तान में सिक्योरिटी खदशात पैदा हुए। पाकिस्तान ने मुतालबा किया कि इस वाकये की शफाफ तहकीकात हों और मुस्तकबिल में ऐसी गलतियों से बचाव किया जाए। बैनुल अक़वामी माहिरीन ने इसे कमांड और कंट्रोल सेफ्टी का संजीदा मामला करार दिया। ये वाकया याद दिलाता है कि इंडिया अटैक पाकिस्तान जैसे अल्फाज हादसात और गलतियों से भी बहस में आ सकते हैं और खित्ते के अमन के लिए जिम्मेदारी और शफाफियत इंतहाई जरूरी है।